guys, welcome back to another vlog. Today I'm here to pick the Scrambler 400 just to check whether I took a right decision or a wrong decision. What's up guys, welcome back to another vlog, another day on a Himalayan. So today we are going to pick this Scrambler 400X. So Gaurav will be riding this. So he's planning kar raha hai khareedne ke liye Himalayan khareede or Triumph khareede. So I'm suggesting him to buy Himalayan, but he want to have a look of over this Scrambler. So we're taking this Scrambler for the day. So dono ka review karenge aapas mein, then we will see which one is better and which one Gaurav should buy for the Ladakh trip. Vintage car rally ho rahi hai. I don't know kya ho raha hai. Oh wow, what a car. अच्छा इसका ब्रेक डाउन हो गया कि टायर खुल के गिर गए हैं। छोटी लगती है बाइक वैसे, देखो तो इसको। बट गौरव के ऊपर इतनी छोटी नहीं लग रही है, आई थिंक मैं बैठूंगा तो ज्यादा छोटी लगेगी। This is 118 UPC, this Fiat 1100, wow. But let's see, agar Rohan yahan pahuncha nahi pahuncha, hamesha late hi aata hai. आगे जा रहा है, तो एनीवेज पावर की तो कोई कमी नहीं है इस बाइक में। बट लेट्स सी, जब मैं उसको राइड करूंगा देन आई कैन एग्जैक्टली फील द डिफरेंस और आई कैन आइडेंटिफाई द डिफरेंस बिटवीन द टू। जेवर पहुंचने के बाद वी विल स्वैप द बाइक, तो गौरव विल राइड माय हिमालयन एंड आई विल राइड द ट्राइम 400, देन लेट्स सी व्हाट एग्जैक्टली द बाइक इज, and I will give you the exact difference between this bike and that bike. Bike is still here, that color is looking so good. Now you can have a look for both the bikes standing in front of each other. You can see Himalayan thodi si badi lagti hai in comparison to Scrambler 400, though Scrambler is also looking so much pretty in a red color, but Himalayan ka jo Hanle black hai, it seems very outstanding. The front wheel is bigger, spoke wheels, that's why it's another reason ki Himalayan thodi badi lag rahi hai in comparison to the Scrambler 400. Plus we got some small wind protection, windshield bhi hai, to thoda sa usko बड़ा लुक देती है। प्लस इवन जो उसका फ्रंट मडगार्ड है वो थोड़ा हाई राइज है, तो वो भी थोड़ा सा इसको डिफरेंट लुक दे रहा है। वो मोर एंड लेस एक एडवेंचर बाइक लग रही है और ये एक टूरर बाइक लग रही है। बट अगर वैसे हम कंपेयर करें तो साइज में तो इन एनी वेज हिमालयन बड़ी लग रही है बिकॉज ऑफ द एंटायर व्हील एंड द फ्रंट विंड स्क्रीन एंड द एंटायर टैंक सेटअप। बट द स्क्रैम्बलर इज स्मॉल, स्वीट and in a good looking bike, so it's tough to say which one is better. So Gaurav is taking spin for Himalayan because he recently chala ke aaya hai Scrambler 400X ko. He just want to feel the immediate difference between the Himalayan and the 400X, so let's see matlab wo kya notice karta hai. And probably the power to usko same feel hoga, but the stance, the sitting posture is quite different from for both of the bikes. So I'll take his feedback also, then I'll let you. Now I'm deciding this Scrambler 440X. So bhai chalane mein matlab bahut choti lag rahi hai because I'm riding Himalayan from last 1 month. So ye chalane mein kuch zyada hi choti lag rahi hai, but I think matlab ye usse zyada better perform karegi while on highway. I think iska engine thoda zyada better hoga usse. This is what I am expecting from this bike. So let's see
वैसे अभी तक तो कंफर्टेबल लग रही है फॉर मतलब अब कितना 5 किलोमीटर राइड किया होगा तो क्विक 5 things अबाउट द बाइक बाइक इज सो निम्बल एंड बाइक इज फील सो लाइट एंड थर्ड थिंग वुड बी इट्स सो कंफर्टेबल एंड इट्स वेरी इजी टू राइड और वाइब्रेशन आर प्रिटी लेस इन कंपैरिजन टू हिमालयन सो दीज आर द 4-5 things विच मेक्स दिस अ राइड बाइक बाकी जो कॉम्पोनेंट क्वालिटी इट सीम्स वेरी परफेक्ट एंड लाइक दिस फ्रंट सस्पेंशन गोल्डन कलर का ये सस्पेंशन भी अच्छा लग रहा है सो आगे बाकी लोग बट आई फाउंड द बाइक वेरी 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 कूल अच्छी लग रही है बाइक बस चलाने में अच्छी लग रही है आई डोंट नो लोगों ने बोला कि तेरे ऊपर बहुत छोटी लग रही है तो डेफिनेटली छोटी लग रही होगी बिकॉज ऑफ दैट कॉम्पैक्ट ना ओहो लाइट भी आ गई पेट्रोल का आई डोंट नो कितने चलेगी अभी हिमालयन सीम्स सो कंफर्टेबल एट 120 व्हाइल दिस सीम्स स्ट्रगलिंग व्हाइल गोइंग टू 120 तो टॉप स्पीड में मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम है इस बाइक के साथ मतलब उतना मतलब सपोर्ट नहीं कर रही है टू गोइंग ऑन अ मतलब गुड स्पीड थोड़ा मतलब वहाँ पे डिफरेंस काफ़ी फील हो रहा है कि ये 120 पे थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रही है व्हाइल 120 जाने में मतलब हिमालयन इज ओके और वो और बोलती है कि भैया लेके चलो मेरे को बट यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसको 120 के 100 प्लस लेके जाने पे स्टिल 100 इज़ वेरी गुड वेरी निम्बल एज गुड एज हिमालयन पावर भी वैसे ही फील होता है सब कुछ वैसा फील होता है बट व्हाइल गोइंग बियॉन्ड 100 तो देन मतलब बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है बिटवीन दिस एंड हिमालयन ऑल्दो टॉर्क और BHP पावर फिगर सारी सेम है बट स्टिल मतलब आई डोंट नो व्हाई एक 50 cc का डिफरेंस है व्हाट इज द डिफरेंस बट हिमालयन अच्छा परफॉर्म करती है बट आई एम श्योर कि मतलब सिटीज में अच्छा परफॉर्म करेगी बट अवॉइड ना हो बट हाईवे तो इट इज बिट स्ट्रगलिंग Checked on highway. Now it's time to test the bike in the city. How it performs in the city. So, वैसे तो maneuver करने में कोई problem ही नहीं हो रही है. But anyways, मतलब it's a smaller tank, 30 liter tank. तो fuel का भी sign आ गया है. We need to refuel the bike. I think before handing over to the showroom, we fuel up करा लेना चाहिए. शोरूम में तो अबाउट 25 किलोमीटर फ्रॉम है इतनी अच्छी नहीं है जितनी इसकी हिमालयन की है और वो मतलब ज़्यादा फर्क नहीं है रियर जो डिस्क है उसमें 10 mm का ही फ़र्क है साइज ऑफ द डिस्क में और उसमें भी वाइब्रे है इसमें भी वाइब्रे है बट आई डोंट नो हाउ उसका 21 inches का व्हील आई थिंक हो सकता है उसकी वजह से द ब्रेकिंग इज़ गुड फॉर हिमालयन आई राइड अराउंड 75 किलोमीटर्स But my final conclusion will be the bike is good, bike is very smooth, you know, it's very good. But if I compare with Himalayan, it's a little lag in some places.